एक मोटा खरगोश गांव की छोटी रेलगाड़ी में घुस जाता है। तभी एक होशियार बच्चा उसे देखता है और प्यार से गाजर दिखाकर पकड़ लेता है। फिर बच्चा खरगोश को ट्रेन की सीट पर बैठा देता है और खुद भी उसके पास बैठकर पूरे गांव की सैर करता है। दोनों रास्ते में मूंगफली, जलेबी और आम खाते हैं। बच्चा खरगोश को स्कूल भी दिखाता है, तालाब में नहलाता है और शाम को खेत घुमाने ले जाता है। एक दिन खरगोश को छींकें आने लगती है। बच्चा परेशान हो जाता है। तभी खरगोश बैग से एक चमचमाता हुआ हीरा निकालता है। सब खुश हो जाते हैं क्योंकि किसी ने वीडियो लाइक और सब्सक्राइब नहीं की।